एक पेड़ पर चिड़िया अपने 4 बच्चों के साथ रहती थी। रोज वो दाने की तलाश में उड़ जाती और बच्चों को गाना सिखा कर जाती, सावधान रहना, अकेले मत निकलना। एक दिन सबसे छोटा बच्चा अकेले घोंसले से बाहर निकल गया। तभी एक बिल्ली आ गई। बच्चा डर गया और जोर से चिल्लाया। माँ चिड़िया उड़ती हुई आई और अपनी चोंच से बिल्ली को डराकर भगा दिया। उस दिन के बाद सारे बच्चे समझ गए, माँ की बात मानना ही सबसे बड़ी समझदारी है।